वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं? अल्लाह सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सर्दी इतनी ज़्यादा हो रही है कि बस अल्लाह रहम करे बुज़ुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। और कुछ इन्फेक्शन इतनी ज़्यादा हो रही है, पेट की इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो रही है। बीमार पड़ रहे हैं लोग देख के। शादियों का बाहर का खाना, शादियों का सीज़न है, बच्चे बड़े सब बाहर का खाना खाते हैं, तो इतनी तबीयत ख़राब हो रही है। वैसे कुछ ना कुछ इन्फेक्शन से बुखार हो रहा है, कभी छोटे बच्चों को, बड़ों को, सबको बुखार भी हो रहा है। और वो इन्फेक्शन नहीं जा रही सर्दी की वजह से। बहुत ज़्यादा बच्चों में, बड़ों में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो रही है। और आपको पता है इस मौसम में डेंगू का कितना खतरा है। तो हर तरह से मच्छरों का इतना मच्छर हो गया है। मच्छर का वो करो, इलाज करो, तो बस माशाल्लाह हर तरह से मुश्किल में पड़े हुए हैं। बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं। अल्लाह रहम करे। तो बस दुआ करें, और अपने बच्चों के लिए और बड़ों के लिए बहुत ज़्यादा दुआ करें। और अल्लाह इन्हें अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, और अल्लाह करा खैर खैरियत से के साथ ये मौसम गुजर जाए। जब मौसम तब्दील होता है ना, तो ये बहुत बड़ी बीमारियां, बहुत इन्फेक्शन इतनी ज़्यादा लेकर आता है कि कोरोना जैसी इन्फेक्शन हो रही है। इतना ज़्यादा बुरा हाल है बच्चों का, बड़ों का, सबका, कि बहुत ही ज़्यादा। वो मेरा बेटा भी, उसका बेटा भी बीमार इतने हो गए। तो कह रहे हैं कि इसको मरमा कोरोना की तरह हमारी इतनी तबीयत ख़राब हो रही है। तो अल्लाह सब पर रहम फरमाए, अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह खैर करे और इस बीमारियों से बचाए। अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने बड़ों के लिए बहुत ज़्यादा दुआ कीजिए। और उनको, बच्चों को, बड़ों को, तो बच्चे बहुत छोटे होते हैं, तो मासूम से बच्चे वो कहीं ना कहीं बगैर टोपी के, बगैर सॉस के निकल ही जाते हैं। तो अब क्या करें, बस हम दुआ ही कर सकते हैं बच्चों के लिए।